अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो एलईडी बल्ब की रिपेयरिंग पर है। इस बल्ब को चेक करते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसको कनेक्टर में लगा के चेक करते हैं। कनेक्टर में लगाया, देखें डेड हालत में है, काम नहीं कर रहा। उसको रिपेयर करते हैं। बल्ब के डिफ्यूज़र को खोल लिया गया। अब इसमें चेक करते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। ये MCPCB में ये एलईडी जली हुई है। इसका ड्राइवर को वोल्टेज देकर चेक करते हैं कि आया ड्राइवर सही है कि दोनों MCPCB और ड्राइवर दोनों ख़राब है। इसके ड्राइवर को निकालने के लिए इसके नीचे ये कनेक्टर को निकालना पड़ेगा। वीडियो को स्किप करने के बाद करते हैं, फिर उसके बाद ताकि वक्त का टाइम का बचत हो सके। इस कनेक्टर की वायरों को सॉल्व करके इस कनेक्टर को निकालने के लिए इस तरह आराम से निकल जाता है। जैसा कि इसका कनेक्टर बहुत आराम से निकाल दिया गया। अब इसके ड्राइवर को बाहर निकाल कर इसको सप्लाई दे के चेक करते हैं कि आया ड्राइवर इसका दुरुस्त है कि उसमें भी फॉल्ट है। MCPCB को निकालने के लिए इसकी ये RTV, इसके ऊपर जो ये सिलिकॉन टाइप की गम ग्लू कुछ लोग इसको बोलते हैं, इसको हटा दिया जाए। इसकी ये RTV निकाल दी गई। इसको हल्का सा किसी लंबे से स्क्रू ड्राइवर में निकाल दिया जाए। इस तरह इसकी ये PCB और ड्राइवर दोनों बाहर निकले हैं। इसका कनेक्टर, इसकी होजिंग, डिफ्यूज़र, स्क्रूड्राइवर ज़्यादा हीट होने की वजह से उसमें वायर वगैरह जल गए थे। इसके ड्राइवर को सप्लाई देकर चेक करते हैं। इसके PCB और ड्राइवर हटाने का बहुत आसान तरीका है। इसकी पेनें निकाल ली गई। बज़ाहिर इसको चेक करते हैं, कोई फॉल्ट तो नहीं दिख रहा। सर पे बज़ाहिर कुछ नहीं नज़र आ रहा इसके ख़राब होने की। अब इस ड्राइवर को सप्लाई देकर मल्टीमीटर की मदद से इसके वोल्टेज चेक किए जाएंगे। जिस तरह इसके शू लगा दिया गया। सीरीज़ में चेक किया करें, जो चीज़ भी पहले चेक करते हैं। मीटर को 500 वोल्ट DC की रेंज पर सेट करके इसके वोल्टेज चेक करने चाहिए। इसकी PCB पर प्लस माइनस लिखा होता है। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, ये प्लस है, इस साइड में वो माइनस है। इसको चेक करते हैं। जैसा कि इसके DC प्लस माइनस दोनों पॉइंट पे मीटर की प्रॉब रख के
चेक किया, इस पर 0 वोल्ट आ रहा है। इसका मतलब ये है कि इसका ड्राइवर भी ख़राब है। दोनों चेंज करना होगा या DOB ड्राइवर ऑन बोर्ड लगाना होगा। और इस तरह इस बल्ब में ये DOB फिक्स करके DOB के ऊपर कनेक्शन वगैरह पहले से करके RTV लगा दी गई है। अब इसको बॉडी में फिट करते हैं। जैसे कि इस चिप को एल्फी के ज़रिए इस बॉडी में चिपका दिया गया है। इस तरह अभी टाइट नहीं हुआ था। अब इसका अगला प्रोसेस इसके कनेक्टर के कनेक्शन करना है। वीडियो को मैं पॉज करके दोबारा इसके जल्दी कनेक्शन करके दोबारा हाजिर होता। और इस तरह इस कनेक्टर को कनेक्ट कर दिया गया है इस PCB के मदद से। इस LED बल्ब को टेस्ट करके चेक करते हैं और ये ओके हो गया है। अब इसको डिफ्यूज़र के साथ ऑन करके चेक करके देखते हैं। और ये बल्ब काम करना शुरू कर दिया है। इसलिए